बेआईन कफ सिरप जबत जड़े अटक सुंदरगढ़ टाउन थाना पुलिस महंतियापड़ा एक घरे चढ़ाऊ कर 333 बोतल कफ सिरप जबत करने सहित कुत्रा थाना खतकुर बाहाल अंचल जड़े युवक को अटक रखा कौन से सूत्रु खबर पाई टाउन थाना पुलिस मजिस्ट्रेट उपस्थित में महंतियापड़ार एक घरे चढ़ाऊ कर किसी ब्रांडर कफ सिरप जबत कर बेआईन बेपार अभियोग नितेश कुमार बुड़ा को अटक रखी पुलिस। संपृक्त युवक जनक 7 वर्ष पूर्व यह कारोबार करिथिला धंदा करिथिला किंतु मझे बंद करी एबे 3 मास थला पुणी आरंभ करिथिबा कहिछि। सुंदरगढ़ पुलिस को गोटे बड़ सफलता मिली। आज आप सीधा सड़क भाव में देखुं जो युव पीढ़ी रही से निशा कि भाव में कफ सिरप की यूज कर गोटे चिंताजनक कारण पलटि सुंदरगढ़ सहर में। किंतु वर्तमान देखा जाउची कि गोटे पर गोटे ये जो निशा द्रव्य उपर चढ़ाऊ कर सीधा सड़क दृश्य देखुं पाखापाखि 300 रु अधिक जो कफ सिरप रही जो करेक्स कफ सिरप आसूची वर्तमान जो युवपीढ़ी निशा वर्तमान व्यवहार करुँच से निशार जो करेक्स बिक्री करा जाउथला कफ सिरप को बिक्री करा जाउथला से आडा ऊपर वर्तमान चढ़ाऊ करा जायछि। ये होछि सुंदरगढ़ टाउन थाना महंतियापड़ार जो दृश्य गोटे घरे ए जड़े युवक आनिकी पाखापाखि गोटे बस्तारू अधिक पाखापाखि 330 पीस रु अधिक ये कफ सिरप रही जहाँ को सुंदरगढ़ टाउन थाना पुलिस स्वतंत्र स्क्वाड वर्तमान ताकू जबत करिसेंती। ये कफ सिरप गुड़िक देखुंत ये से कफ सिरप बोतल रही जहाँ को जार कब्जा वर्तमान युवपीढ़ी पड़ जाइछंती घरे जानीपारे ना कि कहीं जानी पारिबे नहीं निशा द्रव्य व्यवहार करुछंती पार्टी बास्ना बाहर ना से युवपीढ़ी यही वर्तमान करेक्स को व्यवहार करुछंती ये द्रव्य निशा द्रव्य किणिकी आनी और सीधा सड़क ये लोकल मार्केट में बिक्री करते कौटू किणिकी आनी तुम आज्ञा राजगामपुर मु किणिकी आनी माने सेटा माने दूसरा लोक आनी से पेटीटा यहाँ बस्तार से 2 पेटी आने आज्ञा यहाँ से आम दरलीपाली रे दिया होता माने मु निजे बिक्री करेनी से माने बिक्री करती होलसेलर आज्ञा मु 160 165 रे मु आना किणी आ मु 10-15 टका मो मार्जिन रखिकी मु सियाड़े दे दिए। एटा केमिति निशा केमिति हुए एटा पीले आज्ञा यहाँ से बियर भलिया झिमझिम जमती लगे बियर गोटे पीदेले जमती झिमझिम लगे जनता घंटा के 2 घंटा जमती झिमझिम लगेगा सेमती प्रकार बाकी जहाँ को जदि रचि जाइए सार ताहले सेटा माने ताकू से 4-5टा भी देदेव बोले ताकू माने निशा माने जना पड़िबन हाँ सेमती जिनिसटा आज्ञा केते डिमांड केते रहिछि ए मार्केट रे यार एबे आम सुंदरगढ़ रे यार रेटटा 250 टंका 270 टंका रेट रही आउ से संबलपुर पाखरे पले गले सियाड़े 350 रही जाऊे सियाड़े से पाखरे बाकी से मझे झारसुड़ा संबलपुर भी माल दियो ना मु आगे दउथले आज्ञा 6-7 वर्ष पहला हे गेला कोटी दउथला आगे संबलपुर दउथली मु बुर्ला फुल्ला रे दउथली संबलपुर दउथली आउ तापरे आम जहांगीर सार आउठापाली थाना रे तापने मते कहले कि मते केस उठे देबू कहीकि मु कहले ठीक है तो निहाती भाव में युवक केवल सुंदरगढ़ अंचल नुहति पूर्व सारा पश्चिम ओडिशा को ये भाव में जो कफ सिरप रही सप्लाय करुले सुंदरगढ़ देवाशीष कवि कनेक्ट न्यूज।